Audio Jungle। मध्य प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से झमाझम बारिश का सिलसिला जारी है। जहां ये बारिश का पानी फसलों के लिए अमृत साबित हो रहा है, वहीं शहरी क्षेत्रों में जलभराव के कारण भारी मुसीबत बनता जा रहा है। ऐसा ही एक नज़ारा सतना में देखने को मिला, जहां सड़कों से लेकर अस्पताल, स्कूल सभी जलमग्न नजर आए। सतना में मूसलाधार बारिश आफत बनकर आई। शहर कोई पिछड़ा गांव जैसा लग रहा था, जहां जिला अस्पताल जलमहल तो सड़कें समंदर लग रही थीं। वहीं उफनती नदी ने सतना को ग्रामीण इलाकों से अलग कर दिया। जी हां, ये नज़ारा सतना शहर का है, जहां मानसून की पहली झमाझम बारिश नगर निगम के सारे दावों की पोल खोलकर रख दी। बारिश के पहले शहर में साफ सफाई अभियान पर लाखों रुपए खर्च किए गए। उसके बाद भी शहर की ऐसी कोई सड़क या चौराहा नहीं जहां पानी जमा नहीं हुआ हो। शहर को अपने हाल पर छोड़कर सरकार, जिला प्रशासन और नगर निगम जैसे विभाग नदारद रहे। शहर के अलावा पूरे जिले के कमोबेश यही हालत रहे। सतना की जनता गुहार मार रही है, लेकिन जिम्मेदार सुनकर भी अनसुना कर रहे हैं, मानो सतना कोई सौतेली संतान हो। उत्पन्न हालात के लिए मीडिया ने भी जिम्मेदारों से संपर्क साधा, लेकिन जवाबदेही से बचते नजर आए। 1 घंटे अगर पानी बरस गया तो हम लोगों के अंदर घुस जाता। इस 2016 में जब बाढ़ हुई थी तो कम से कम 50,000 के हमारा नुकसान हुआ था। लेकिन क्या करें, मुसीबत है, कहाँ जाएं, किसके घर जाएं, घर जाता। हम तो सोचते हैं कि भगवान कभी भी न बारिश हो, 12 महीने कि महीने 15 दिन में कभी सफाई हो जाए अच्छे से नाली की, तो बालू निकल जाए, तो पानी निकलने की जगह बन जाए। तो ये तो होता नहीं है। सतना से सैयद सलाहुद्दीन की रिपोर्ट।